नमस्कार मेरे भाइयों। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि जियो फ़ोन में कैसे जैक लगाएं। आप कह रहे हो कि इसमें क्या अनोखी बात है। अनोखी बात ये है क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है जियो के फ़ोन में जैक चेंज करते टाइम माइक में दिक्कत आ जाती है। चलो ये बात मैं आगे बताता हूँ। पहले इसको खोल लेना, ठीक है। और ये नट 6 नट हैं इसके अंदर, सारे निकाल लेना। देखो, इसे निकालते वक्त सिम निकालने की ज़रूरत नहीं है, ये तब भी आसानी से निकल जाता है। अगर मेमोरी कार्ड लगा हो तो मेमोरी कार्ड निकाल लेना चाहिए, ठीक है। ये हटा दिया। क्या कंडीशन हो रही है फ़ोन की। ये एलसीडी लूज़ है, हो सके तो इस पर रबड़ बैंड लगा देना, जिससे हिले ना और इसका पत्ता कटे ना। आराम से लगाना भाई। इसका पत्ता हटा दे, वो ज़रूरी है, बहुत बार भूल जाते हैं। और ये पत्ता जल जाता है। हम एसएमडी मशीन गर्म करने के लिए छोड़ देते हैं, ठीक है ना। क्या कंडीशन है इसकी। अब क्या करना है, सोल्डिंग पेस्ट लेना है। पहले तो यहाँ पे हल्का हल्का सोल्ड कर लेना। आप कहोगे ये यहाँ सोल्ड करने की क्या ज़रूरत है। यहाँ सोल्ड करने की इसलिए ज़रूरत है कि इससे थोड़ा सा जल्दी जैक रिमूव हो जाता है। जब ये गर्म होता है ना तो पिघलने लगता है। किसी भी फ़ोन में आप जैक लगाओ तो कोशिश रहे कि इसी का जैक हो। कोई जुगाड़बाजी करके कुछ फ़ायदा नहीं है, जल्दी टूट जाता, प्रिंट उखड़ जाते हैं। हाँ, जुगाड़बाजी अगर अच्छी हो, पक्की हो तो फिर तो भैया बल्ले बल्ले। चलो हम आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ सोल्डिंग कर दिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ पे हमें पेस्ट लगाना है पीछे। इसके पिनों पर लगा लेते हैं। पेस्ट लगा लिया मैं। देखो ये जो सिल होती है, जो ऐसो पे लगी होती है, ये सिल ले लें। क्योंकि हम मारेंगे इसमें नीचे से हीट, ठीक है। इस साइड से हीट मारेंगे तो ये सिल इसको कवर कर लेगी। कवर करने से जो है हीट जो लगेगी ना, डायरेक्ट माइक पे नहीं लगेगी, जिससे माइक ख़राब ना हो, ठीक है। ऐसे लगा लेना। दो इसलिए लगा रखी है मैंने क्योंकि एक थोड़ी ऊंची हो जाए जो उसके बराबर गैप ना रहे।
मैं इसको ऊपर ये रखूँगा जिससे कि थोड़ा भारी हो जाए। चेक अगर निकालें, ज़्यादा ही लेना। और हीट का टेम्परेचर अपने एसएमडी के हिसाब से रखना है, क्योंकि हर एसएमडी अलग अलग उस पर पॉइंट पे अलग अलग हीट देती है और एयर पे अलग अलग एयर देती है। देखो, हर किसी का अलग अलग तरीका होता है काम करने का, पर अपना अपना तरीका हर किसी को अपनाना चाहिए, कोई भी काम हो। एक तो इसको पता नहीं क्या लगा हुआ है। हल्का सा तेल इस पर हो गया, बस हो गया काम। अब आपको थोड़ा सा पेस्ट लगा के आयरन से साफ़ कर लेना है। आपको ये करना है, ये जैक है इसका, ठीक है। जैक में सोल्डिंग करनी है थोड़ी सी, जिससे कि पिनों पे, पांचों पिनों पे सोल्डिंग कर लेना। इससे ये फ़ायदा है कि आराम से ही एसएमडी से सेट हो जाएगा, आपको आयरन लगाने की ज़रूरत नहीं है इसके पीछे, ठीक है। सोल्डिंग पेस्ट लगा लेना यहाँ पे थोड़ा, ठीक है। और एक ही जगह हीट नहीं मारनी है, हल्का सा हाथ को हिलाते रहना है, नहीं तो बोर्ड जल जाएगा। कि थोड़ा बहुत तो फर्क पड़ेगा ही, बस हाथ हिलाते रहना, घुमाते रहना, एक ही तरफ हीट मत रखना। अगर नए नए सीख रहे हो तो भैया तुम्हें समझाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हें ज़्यादा समझाने की जरूरत है, जो चीज़ जिनको आता है उनको तो पता है।
थोड़ा सा थिनर से क्लीन कर लेना। बहुत से तो बिना क्लीन कर ही देते हैं, पर क्लीन कर लो तो अच्छा ही है। फिर देख लेना ठीक बैठी नहीं बैठी पीछे। अगर नहीं बैठी हो तो थोड़ा सा आयरन मार देना, कट आउट हो तो थोड़ा। अब आपको करना क्या है, सीधा चार्जर लगाए बिना बैटरी के, ये अपने आप शो कर देगा कि जैक ठीक लगा या नहीं लगा। देखा, इसका मतलब जैक ठीक लगा है। चार्जर लगाते ही ऑटोमेटिकली स्टार्ट होने लगा। ठीक है सर, हो गया। बस यही दिखाना चाहता था मैं आपको। और जो नया नया काम सीख रहे हैं उनके लिए भाई ऑल द बेस्ट। थोड़ा ध्यान से काम करें, सबसे पहले फ़ोन खोलना सीखें। थैंक यू भाई, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बाय बाय।